हुआ है, एक लॉरी पूरा पलट गया है पूरा। तो आई डोंट नो ड्राइवर बचा है या। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल, इट्स योर बॉय राहुल एंड यू आर वाचिंग राहुल ब्लॉग्स। तो दोस्तों अभी हम लोग निकल गए हैं आज सुंदरगढ़ की और हम लोग जा रहे हैं भेड़ी बहाल। एक वाटरफॉल है जो कि हम लोग का घर से लगभग 100 किलोमीटर 102 आसपास है। तो ये जनाब जो आगे जा रहे हैं वो हमारे राजू भाई हैं, जो कि वो खुद ब्लॉगर है। आप मेरा बहुत ही पुराना वीडियो देख सकते हो जहाँ पे हम दोनों वीडियो बनाए हैं बहुत। तो राजू भाई खुद ही ब्लॉगिंग करते हैं और उनके साथ उनका दोस्त भी जा रहे हैं। तो हम लोग अभी निकल गए हैं, ये लगभग हम लोग रांची रोड पहुँच चुके हैं अभी। और तो फिर अभी यहाँ से हम लोग सुंदरगढ़ जाएंगे। सुंदरगढ़ से हमारे साथ फिलिक्स भाई जो ज्वाइन करने वाले हैं, जो कि हम लोग का प्रीवियस वीडियो में आप देखे होंगे मेरा। वहाँ से उनका गैंग ज्वाइन करने वाला है। उनका पता नहीं कि कितना गैंग आने वाले हैं। तो हम लोग का वहाँ से सुंदरगढ़ से दो तीन गाड़ी आने वाला है। यहाँ से हम लोग दो गाड़ी जा रहे हैं। तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। ये वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। अगर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। ये रांची रोड है। तो अभी हम लोग क्रॉस कर रहे हैं। हम लोग अभी लंबा टाइम लगने वाला है पर लेट होप कि आज सही। हम लोग अभी जा रहे थे, ऑन द वे थे और देखो यहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है। एक लॉरी पूरा पलट गया है पूरा। तो आई डोंट नो ड्राइवर बचा है या नहीं बचा। आई होप वो सेफ रहे। और पूरा लॉरी पूरा पलट गया था उस तरफ। तो आप लोग जहीं भी जाइए सेफली जाइए। जैसे हमारे पहाड़ और रोड साइड में मिलता हुआ जाता हुआ बहुत ही सुंदर लग रहा है। और देखो सब तरफ हरियाली है। जैसे अभी चास का टाइम है तो हर खेत खलियान सब हरियाली ही आपको दिखने वाला है। तो अभी हम लोग को पता चला कि सुंदरगढ़ से फिलिक्स भाई आने वाले हैं और उनके साथ उनका भाई नील। तो वो दोनों आएंगे। तो चलिए, हम लोग को लग जाएगा और आधा घंटा नहीं और लगभग वही 15-20 मिनट लग जाएगा। तो वहाँ चलते हैं, आपको भाई लोग से। फ्रेंड्स अभी हम लोग करमठी पहुँच गए पेट्रोल पंप। तो मेरा भाई वहाँ पे पेट्रोल भर रहा है और हम लोग देखे हैं अमूल का एक दुकान जहाँ पे मेरा आश्रित भाई मेरे को कॉफ़ी पिलाने वाला है। कॉफ़ी पिलाएगा ना भाई? आइसक्रीम भी है वे। कॉफ़ी पियेंगे क्या आइसक्रीम? ओ बाबा, एपी किसका दाम जानता है? माँ का 100 रुपया होगा। 98। हाँ कॉफ़ी का प्राइस क्या है? 10 रुपया। चलिए दीजिए। साला अमूल का स्टोर है, 10 रुपये में कॉफ़ी मिल रहा तो ठीक ही है हमें। भाई कितना का भरा? 200 का। देख साला वो लोग का। और तेरा गाड़ी का माइलेज कितना है बे? नहीं रहा है, सीट से तेल निकल रहा है। माँ का तेल निकल रहा है भी, सच्ची का निकल रहा है, मजाक नहीं। हाँ 200 रुपये का ज़्यादा हो गया। असंभव। माँ का 200 रुपये का तेल ओवरफ्लो हो रहा है, कैसे? आगे से पेट्रोल बहुत। ये तो चमत्कार है माँ का। तो भरा क्यों पेट्रोल फिर? हाँ भरा का है तो फिर खत्म होने वाला तो 200 के डाले थे कल। टंकी कितना लीटर का है? हाँ? टंकी कितना लीटर का है? 1000। तो माँ का 200 में कितना होता होगा? 2 रुपये 4 लीटर हुई रही और 6 लीटर कहाँ टंकी फुल हुई है? ठाके ना माँ यदि आदमी मान। साउंड का डाउन का लेने से गिरा दीजिए, डैमेज है टंकी को। तो दोस्तों हम लोग फाइनली अभी रुके हैं करमठी पे और अभी कॉफ़ी थोड़ा पी रहे हैं। तो ये हमारे दोस्त नए दोस्त हैं। और उधर राहुल भैया देख सकते हैं, उधर कैसे लुक रहा है। चाय पी लो गाइस। तो थोड़ा चाय पी लेते हैं, उसके बाद आगे निकलते हैं आगे के राइड के लिए। अरे कॉफ़ी, सॉरी भाई, कॉफ़ी को पैसा बर्बाद पहन। थोड़ा कॉफ़ी पी लेते हैं, उसके बाद निकलते हैं आगे। तो चलते हैं दोस्तों।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। चाय कॉफ़ी पी के आइसक्रीम खा के हम लोग अभी निकल गए हैं। अरे कहना क्या चाहते हो? और यहाँ से अभी 8 किलोमीटर बाकी है। तो मैं जैसे देख सकते हो मेरा भाई सब निकल गया है पहले, और अब उसके पीछे पीछे हम लोग जा रहे हैं। तो चलिए अभी डायरेक्ट सुंदरगढ़ में ही मैं फिलिक्स भैया के सामने आपको कैमरा को ऑन करूँगा और वहाँ तक चलते हैं। गाइस फाइनली हम लोग सुंदरगढ़ पहुँच गए, और बोर्ड देख सकते होगे, वेलकम टू सुंदरगढ़ म्यूनसिपालिटी। और यहाँ से सो गाइस यहाँ का पहला ट्रैफिक जहाँ पे हम लोग अटके, पहला ट्रैफिक जहाँ पे हम लोग रुके हैं। और इंसानों का रिएक्शन देख सकते हो, ये आंटी कैसे घूर के देख रही है हम लोगों को। अटका के रखे हैं और काउंटडाउन उधर है, 9 8 7 5 4 3 2 गो। और ये रहा, हम लोग चले राइट यहाँ से। और हम लोग सिटी घुस गए हैं सुंदरगढ़ का। ट्रैफिक जैसे देख सकते हो, इसका भी अपना मज़ा है, राइड करने का अपना मज़ा है। और हम लोग का फिलिक्स भाई फ़ोन किया था अभी, वो लोग कहीं खड़े हुए हैं शायद, तो उनसे मिलेंगे जाके। तो आज 3 तिगड़ा काम बिगड़ा वाला काम होने वाला है, जहाँ 3 ठो बाइक है, उसमें 6 सवारी, और ये और एक जगह 6। और ट्रैफिक वाला और पीछे गया, ट्रैफिक वाला ने हम लोग को रोक दिया। और ये हमारा सवारी फिर से शुरू हो गया, और हम लोग को यहाँ खड़ा होने, हम लोग यहाँ खड़ा होंगे। सो गाइस हम लोग फाइनली आपके सामने हैं, भेड़ी बहाल वाटरफॉल। और लेट मी इंट्रोड्यूस टू माय कंपेनियन। भाई का नाम क्या है? मिस्टर फेलिक्स फेलिक्स चिंगचोंग। नील सोय, दिलराज भाई, राजू भाई। और ये हम लोग मेरे को तो देख रहा हूँ, मैं तो वीडियो में नया आ रहा हूँ दोस्तों। हाँ तो मेरा नाम है क्या? पता नहीं है इसका, मैं तो नाम ही भूल गया भाई। इंसान का नाम किसको बताइए? तो मेरा नाम है आश्रित भाई है, और मेरा तो नाम आपको पता ही होगा। तो ये जो वाटरफॉल है, ये हम लोग फर्स्ट टाइम आए हैं। नेट के थ्रू सर्च किए थे भेड़ी बहाल बोल के, जो कि सरबगढ़ से कितना दूर है भाई? सरबगढ़ से 5 किलोमीटर बस दूर है। तो लोकेशन थोड़ा मुश्किल है, और जैसे देख सकते हो वहाँ पे ये क्या है? यहाँ का पानी का धार बहुत पतला आ रहा है शायद, और थोड़ा बारिश आता तो ये जगह और डरावना भी दिखता, अच्छा भी दिखता है कि नहीं? अरे बारिश के टाइम मस्त दिखता है। हाँ तो बारिश के टाइम में ही आए हैं हम लोग भाई, तो एक्सपेक्टेशन हाई था इस जगह से। तोबा तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। सो दोस्तों ये रहा भेड़ी बहाल वाटरफॉल। मजा नहीं आ रहा है। तो इसको देखने के लिए हम लोग आए थे 103 किलोमीटर। और ये जगह कुछ ऐसा है,
बेहतरीन सब जगह है। और वाटरफॉल का लुक कुछ इस तरह का आ रहा है, देख सकते हो। जहाँ पानी का कमी है बस एक ही जगह से पानी आ रहा है। वो है, एंजॉय कर लो। पंछी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया के चम। अरे मुझे चक्कर आने लग गए अब। नहाने का प्लान था, यहाँ नहाएगा बेसिकली। नहाने का प्लान करके आए थे पर नहीं नहाएंगे यहाँ, मूड ऑफ हो गया। तो आई गेस हम लोग यहाँ से सरगढ़ जाने वाले हैं अभी। हाँ, सरगढ़ डैम क्रॉस कर लेंगे क्योंकि ये जगह तो मज़ा नहीं आया। पानी रहता तो शायद अच्छा लगता, तो नहीं, ये जगह अगर पानी होता तो अच्छा लगता ना। पानी नहीं है, वो प्रधान पार्ट जैसा है। प्रधान पार्ट जैसा, प्रधान पार्ट का थोड़ा ठीक ही है, वो तो गवर्नमेंट बनाया है भी थोड़ा ना फैसिलिटी, ऊपर से गिरे। हाँ, तो हम लोग अभी सरगढ़ जाएंगे, तो वेट करना जरूरी है। तो गाइस, मेरे को यहाँ पे मेरे सब्सक्राइबर मिल गए हैं, है ना गाइस? नहीं कर रहे, जल्दी कमेंट करो। रिएक्ट नहीं कर रहे लोग, एक्साइटमेंट नहीं दिखा रहे मेरे को। पर चमक क्या हो भाई? अरे बिग फैन ब्रो। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक। सर, ट्रेनिंग का कमी है दोस्तों, ये लोगों को ट्रेनिंग दिया जाएगा। तो हम लोग जंगल झुंड में घूम रहे हैं, दिखाने के लिए कुछ भी। फिलहाल 2 बज रहा है आसपास, तो हम लोग अभी पहुँचे हैं। इसका देख के तो मूड ही ऑफ हो गया, तो खाने में कंसंट्रेट कर लेते हैं, फिर देखते हैं सरगढ़ अगर जाएंगे तो जाएंगे। तो आपको दिखाते हैं हम लोग क्या लाए हैं मील के लिए, जो कि मेरा भाई अभी। अबे खोल भाई, उधर वो फेलिक्स ले गया उधर। तू कहाँ मेरे को? सॉरी, धोखा हो गया। सॉरी गाइस, धोखा हो गया। सर्व करने के लिए फिलिक्स भाई हैं, जो कि वो क्या ढूंढ रहे हैं आई डोंट नो। भाई मेरी पावर बैंक में दे रखे ना फ्लेक्सी को। और ये रहा खाना, और ये रहा सर्व करने वाला इंसान हम लोग का। भाई आज मेन्यू में क्या क्या है? वो तो खोलना पड़ेगा क्या कर। हाँ, तो आपको पता नहीं आप मेन्यू में क्या है? ऑर्डर किसने किया था भाई ऑर्डर करने वाला इंसान कौन है? क्या मेन्यू में क्या है? मेनू कार्ड में क्या है? बिरयानी है। सॉरी गाइस, हम लोग का सब अनाड़ी सब आए हैं, किसी को पता नहीं क्या लाया गया है, बस खाने के लिए। अनाड़ी में अनाड़ी। अगर मेरा वीडियो में कॉपीराइट आया तो इंसान को ठोकिएगा, सिंपल सा बात है। गाना गा रहा है यार, कॉपीराइट नहीं आएगा। इसको दिखाओ, इसको तो सारे लोग इसको दिखाओ। ये सब गंदा चीज नहीं होना चाहिए। हाँ, तो वाटरफॉल है तो ये सब गंदा मत करो यारो। हाँ, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। तो दोस्तों खाना पीना हो गया, कुछ भाई सब खा रहे हैं अभी। तो नेक्स्ट प्लान क्या है, थोड़ा बताइए जरूर हम लोग को, दर्शक को। जाएंगे शायद सरगढ़ डैम। क्यों, ये जगह क्या हुआ? ये जगह थोड़ा क्या बोलते हैं इसको, घटिया हुआ है। मेरा भाई का बहुत एक्साइटेड। ये हो सकता है, अब ये इसका मतलब समझ जाइए। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। हम लोग से वो हुआ आए थे तो, बट डिसअपॉइंटमेंट मिला हम लोग को। और इससे एक सीख मिलता है कि टिंडर में लड़की नहीं पटाना चाहिए। भाई गूगल में देख के जगह मत आइए, छोटा गंगा भी मिल सकता है आपको। सब ने धोखा कर दिया रे। और मेरा मामू अगर देख रहे हो वीडियो
दोस्तों बहुत बड़ा स्कैम कर दिए आप हम लोग सर। अच्छा है जगह बोल के कहाँ पहुँचा दिए। थोड़ा नीचे बोल के कितना नीचे लेके आ गया तू। फिलिस भाई के लिए जो देख रहा है प्लीज़ एक चेयर अरेंज कर दीजिए उसके लिए खाने के लिए। अभी वो अभी दुविधा में है कि वो कैसे खाया जाए। अभी मेरा भाई प्लेट उट पकड़ के रेडी है। दे दे लघु शंका गया है मेरा दोस्त। सो गाइस हम लोग निकल गए हैं कहाँ से सरकगढ़ जाने के लिए डैम। हाँ तो मेरी बात को अलविदा कर दिया और सरकगढ़ की तरफ निकल गए हैं। और आगे तरफ है हम लोग का राजू भाई, बीच में हम लोग और पीछे में है हम लोग का एलेक्स, चिंग चोंग और नील। तो चलिए आपको सरकगढ़ का नज़ारा देते हैं। और वहाँ तो अलविदा कर दिए क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा कुछ था नहीं दिखाने के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि हम लोग को सरकगढ़ अच्छा लगेगा। बोटिंग करने का इरादा है तो ट्राई करेंगे, देखते हैं। टाइम हो गया होगा तो बजट होगा तो 3 बज गया है अभी, तो देखेंगे कि कितना देर रहना है। तो लेट्स गो टू सरकगढ़।